हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक अनदर वीडियोस। आज इस वीडियो में हम जानेंगे ड्राई कॉफ के बारे में। अगर पेशेंट्स ड्राई कॉफ से परेशान है तो हम कौन से मेडिसिन्स यूज़ करेंगे, और स्पेशली अभी का जो सीज़न है, इस सीज़न में काफ़ी सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनको ड्राई कॉफ की प्रॉब्लम है और काफ़ी सारे मेडिसिन खाने के बाद उनको ड्राई कॉफ में रिलीफ नहीं मिल रहा है। तो ऐसी स्थिति में आपको होम्योपैथी से इजी तरीके से आप ड्राई कॉफ को ठीक कर सकते हैं। ड्राई कॉफ के कारण क्या होते हैं, सबसे पहले हम ये समझेंगे, देन हम समझेंगे ड्राई कॉफ का इलाज क्या है और परमानेंटली आप ठीक कर सकते हैं। क्योंकि अभी जो ड्राई कॉफ हो रहा है ये कोविड की वजह से भी हो सकता है, ओमिक्रॉन की वजह से भी हो सकता है, और आप रात में सो नहीं पाते हैं, दिन में आपको खांसी बिल्कुल भी नहीं आती है, बिल्कुल भी कफ नहीं होता है, लेकिन रात के समय आपको 9-10 बजे के बाद में इतनी कफ हो जाती है, इतनी खांसी हो जाती है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, आप सो पाते भी नहीं हैं। ऐसी प्रॉब्लम्स आपको होती हैं। तो आपको कौन से मेडिसिन यूज करना चाहिए अभी के सीज़न में, जिससे कि आप रात में अच्छे से सो पाएँ और अपनी ड्राई कफ यानी खांसी को, सूखे खांसी को ठीक कर सकें। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ड्राई कफ के कारण क्या होते हैं और ड्राई कफ होता क्या है। ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। अगर किसी व्यक्ति को सूखी खांसी है, उसको बलगम बिल्कुल भी नहीं आता है, तो ऐसी स्थिति में उसे हम ड्राई कफ बोलते हैं। अब ड्राई कफ के कई सारे रीजन हो सकते हैं, कई सारे ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से आपको ड्राई कफ हो सकता है। आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ऐसे मेडिसिन्स बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप इजी तरीके से ड्राई कफ की समस्या को ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे ड्राई कफ के कारण क्या होते हैं, कौन से ऐसे कॉजेस हैं जिनकी वजह से आपको ड्राई कफ हो सकता है। तो सबसे पहले आप समझिएगा सीओपीडी। अगर किसी पेशेंट को सीओपीडी की प्रॉब्लम है तो ऐसी स्थिति में उस मरीज को ड्राई कफ की समस्या हो सकती है। और जो मोस्ट कॉमन है अभी की सिचुएशन में वो है कोविड। कोरोना की वजह से आपको जुकाम खांसी तो हो रहा है, लेकिन साथ में आपको खांसी, सूखी खांसी भी हो रही है। कई पेशेंट्स ऐसे हैं जिनको सूखी खांसी होती है और ये मोस्ट कॉमन होता है अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में। तो अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन यानी कि जो हमारा गले का इन्फेक्शन होता है, ये हमारे रेस्पिरेटरी यानी अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में आता है। तो ये हमारा पूरा नोज से लेकर के ये हमारे फेफड़े तक रेस्पिरेटरी कहलाता है। लेकिन इसमें भी डिवाइडेशन होता है कि अपर रेस्पिरेटरी है या लोअर रेस्पिरेटरी है। तो फेफड़ों में हम पहुंच गए, इसका मतलब है कि हम लोअर रेस्पिरेटरी का इन्फेक्शन बोलेंगे, और अगर हम ट्रेकिया के आसपास हैं, गले के आसपास हैं, तो हम बोलेंगे उसे अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। तो अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण सबसे ज़्यादा खांसी मरीज को होती है, वो भी सूखी खांसी ज़्यादा देखने को मिलती है। वेट जो कफ होता है, मतलब कि जो बलगम वाला कफ होता है, वो कफ अलग होता है, उसकी जो कॉज होते हैं वो थोड़े डिफरेंट होते हैं सूखी खांसी के बजाय। तो सूखी खांसी में सबसे पहला जो कारण होता है अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। दूसरा कारण होता है कोविड का। अभी जो कोविड चल रहा है, ओमिक्रॉन का जो इन्फेक्शन चल रहा है, ये भी एक कारण है, ये भी एक सिम्टम्स है इस बीमारी का। यानी कि जो कोविड आपको चल रहा है, जो पेशेंट को ओमिक्रॉन की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो बीमारी की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इन पेशेंट्स को भी सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो रही है। और सूखी खांसी पेशेंट को इतना होता है कि पेशेंट रात में सो भी नहीं पाता है। मैंने कई सारे ऐसे पेशेंट को देखा है, अभी रिसेंट में काफ़ी सारे ऐसे पेशेंट हमारे पास आए, क्लिनिक पर आए, और उन पेशेंट्स को सूखी खांसी हुई और रात में बहुत ज़्यादा सूखी खांसी होती है। दिन में ज़्यादा से ज़्यादा एक आध ठसका उस पेशेंट को आएगा, लेकिन रात में इतनी ज़्यादा उस मरीज को खांसी है कि वो पेशेंट खांसते खांसते उसको सांस उखड़ने लगती है, पेशेंट को नींद नहीं आती है, और 4-5 जैसे ही बजेंगे उसके बाद पेशेंट को खांसी ठीक होने लगती है, उसका सिम्टम्स दब जाता है और पेशेंट को नींद आ जाती है। तो रात को पेशेंट सो नहीं पाता है, जिसकी वजह से उनको दोपहर में, दिन के समय में काम करने में काफ़ी सारी दिक्कत आती है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, और कुछ कारणों के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे अस्थमा की प्रॉब्लम है, उसमें भी सूखी खांसी मरीजों को हो सकती है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जैसे कि ड्राई कफ अगर किसी पेशेंट को है, तो अस्थमा, स्मोकिंग है, वायरल इन्फेक्शन है, राइट, और गले का इन्फेक्शन है, वोकल कॉर्ड का इन्फेक्शन है, या गले में कोई और प्रॉब्लम है, इस तरह के जो इन्फेक्शन होते हैं उनकी वजह से भी ड्राई कफ की समस्या हो जाती है। अब बात करते हैं कि मेडिसिन कौन सी यूज करनी है। डॉक्टर साहब बहुत परेशान हैं हम, काफ़ी दवाइयाँ हमने
अदर मेडिसिन सिस्टम की खाई, या फिर हमने एलोपैथिक दवाइयाँ खा ली हमने, या हमने आयुर्वेदिक दवाइयाँ खा ली, हमने घरेलू तरीके भी अपना लिए, लेकिन रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो ऐसी स्थिति में हम कहाँ जाएं और क्या करें? क्या हमें कोई टेस्ट कराने की ज़रूरत है, या हमें कोई और अदर मेडिसिन लेने की ज़रूरत है? तो आपको कहीं भी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। बस सिंपल सा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ठंडी चीज़ें थोड़ा सा बंद कर दीजिएगा, चिकनाहट वाली चीज़ें हैं उन्हें थोड़ा बंद कर दीजिएगा, जो मीठी चीज़ें हैं उन्हें थोड़ा सा बंद कर दीजिएगा, और जो सर्दी वाली चीज़ें जो हमारे बॉडी में सर्द को बढ़ाती हैं, ऐसी चीज़ें बंद कर दीजिएगा, जैसे मूली है, मटर है, गाजर है। इस सीज़न की बात कर रहा हूँ मैं। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपकी सर्दी को बढ़ा देती हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ अगर हम बात करें कौन सी दवाइयों को उपयोग करें, तो सबसे पहली मेडिसिन है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया के बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे अभी, क्योंकि ब्रायोनिया का जो सिम्टम्स है वो देखिए ड्राइनेस ऑफ माउथ होता है और ड्राई खांसी भी है। तो देखिए जब पेशेंट का मुंह सूख रहा है, और एक सिम्टम्स और पिक्युलर हमें यहां पर मिला कि पेशेंट रात में कई बार पानी पीता है, कई बार उसे पानी पीने के लिए खड़ा होना पड़ता है, या उसको अपने पास में पानी का बॉटल, पानी का गिलास, पानी का जग या फिर पानी का लोटा उसे अपने साथ में रखना पड़ता है जब वो सोता है तब। तो उसको जब भी प्यास लगती है वो बहुत ज़्यादा पानी पीता है, बार बार पानी पीता है, और उसका गला सूखता है, गला चटकता है। तो ब्रायोनिया बहुत अच्छी मेडिसिन है। ब्रायोनिया मेडिसिन 200 पोटेंसी में हर आधा घंटे पे रिपीट करें अगर आपको खांसी हो रही है तो। अब देखिए समझिएगा, जैसे आपने ब्रायोनिया 200 मेडिसिन ली और उसकी 4 बूंदें सुबह ले ली, 4 बूंदें दोपहर ले ली, 4 बूंदें आपने शाम को ले ली, राइट? ये हो गया ब्रायोनिया का डोज। अब अगर रात में आपको खांसी होती है तो ब्रायोनिया हर आधा घंटे पे, अगर आधा घंटे पे नहीं कर पाए तो 15 मिनट पे, हर 15 मिनट पे उसकी 2 बूंदें आप रिपीट करें, और ये आपको पूरी रात में 3 से 4 बार आप रिपीट कर सकते हैं। केवल 2 बूंदें, ध्यान रखें 15-15 मिनट पर 2-2 बूंदें आप डायरेक्टली टंग पर ले लें ब्रायोनिया की, राइट? आप देखेंगे कि आपको अच्छी नींद आएगी, आपकी खांसी प्रॉपर तरीके से ठीक हो जाएगी, और आपको कोई भी दिक्कत खांसी की वजह से नहीं आएगी, राइट? दूसरी मेडिसिन है डल्कामारा। डल्कामारा 200 पोटेंसी में आपको क्या करना है, एज इट इज जो ब्रायोनिया हमने लिया है उसी प्रकार से आपको डल्कामारा लेनी है। डल्कामारा 200 पोटेंसी में 4 बूंदे सुबह, 4 बूंदे दोपहर एंड 4 बूंदे शाम को। ये डोज हो गया नॉर्मल। और अगर रात में आपको खांसी उठती है तो ब्रायोनिया के जस्ट 15 मिनट बाद, जैसे हमने अभी ब्रायोनिया ली उसके 15 मिनट बाद आप 2 बूंदें डल्कामारा की लें, फिर से 15 मिनट बाद 2 बूंदें फिर डल्कामारा की लें, फिर से 15 मिनट बाद 2 बूंदें डल्कामारा की लें। आप ये समझिएगा, अगर आपने एक दिन ये कोर्स कर लिया तो आप समझिएगा आपकी खांसी 100% ठीक होगी। आपको किसी भी प्रकार की कोई अदर मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और रात में आप सभी को जो खांसी से परेशानी हो रही है वो खांसी आपकी 100% ठीक होगी। दिन में मरीजों को खांसी नहीं होती है, रात में जो खांसी हो रही है वो ओमिक्रॉन या कोविड की वजह से भी हो सकती है। आप अपने नज़दीकी अस्पताल में, अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास एक बार कोविड का चेकअप भी ज़रूर करवाएं, और उससे हमें पता लगे कि आपको कहीं कोविड तो नहीं है। देखिए कोविड अगर पेशेंट को हो जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि हर पेशेंट को सीरियस कॉम्प्लिकेशंस हो, ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं है। 100 में से केवल और केवल 2-4 मरीज ऐसे होते हैं जिनको ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस बनते हैं कोविड या ओमिक्रॉन की वजह से। इस बात को ध्यान रखिए। तो आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये बीमारियां जो हमारे पहले की बीमारियां थी, जैसे हेपेटाइटिस चल रहा है या ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी चल रही थी, अब तो बहुत कम हो गई है। अस्थमा की प्रॉब्लम पहले चल रही थी, अब तो बहुत कम हो गई है। हालांकि पेशेंट अभी भी अस्थमा के निकलते हैं। तो इसी तरीके से ये ओमिक्रॉन और कोविड की प्रॉब्लम हो जाएगी। डरने की कोई बात नहीं है, बस थोड़ा सा धैर्य रखें, समझ से काम करें और अपने आप को थोड़ा सा मेंटेन करके चलें, तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो करें, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, हमारे ब्लॉग पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें हमारे नए चैनल पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें हमारी जो वेबसाइट है जिस पर हम काफ़ी सारी मेडिसिन की डिस्कस करते हैं उसकी लिंक भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं और हमें सपोर्ट कर सकते हैं। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
ज़्यादा से ज़्यादा 50-60 रुपये में आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आप आसानी से अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, थैंक यू वेरी मच।